तो स्वागत है आप सभी का हमारी आज की फर्स्ट वीडियो में। तो भाई मैं कलर लेके आया था कल रात को, तो मैंने बस ट्राई के लिए यहाँ पर किया था कलर, मतलब अच्छा लग रहा है तो सोचा पूरे टायर में कर दूँ। बाकी भाई आगे नहीं हो सकता क्योंकि आगे कुछ दिख नहीं रहा, ठीक है। ये कुछ दिख नहीं रहा, इतना दिख रहा पर इधर नहीं दिख रहा, तो आगे नहीं करेंगे, पीछे ही करेंगे। बल्कि अपन पहले ट्रैक्टर को वॉश करते हैं, पहले इसको छोड़ते हैं और ट्रैक्टर को वॉश करते हैं। ट्रैक्टर को पानी के पास लेके आया हूँ और भाई सौ खोल दी और एयर कूलर और साइलेंसर निकाल दिया। बाकी भाई साइलेंसर निकालने में इतनी दिक्कत आई भाई, उसके चक्कर में हाथ कट गया अपना। चलो कोई ना, बाकी टाइम लैप्स आप इंजॉय कीजिए। तो भाई लोग ट्रैक्टर को तो वॉश कर लिया है, बाकी लगाते हैं छाँव में और करते हैं कलर। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़ कर देना, फर्स्ट वीडियो है, सपोर्ट करना गाइस। भाई कलर मिल चुका है और करते हैं अपन, ठीक है। बाकी भाई ट्रैक्टर तो धोया, बस मामूली पानी छिड़का है, बस इधर अपने ब्रश से अच्छा घस दिया है। करते हैं काम स्टार्ट। तो भाई हमने एमआरएफ लिख दिया है भाई, कैसा लग रहा है कमेंट करना। बाकी एक बार भाई ये पूरा ख़त्म हो जाने दो, फिर एकदम फाइनल लुक दिखाता हूँ इसकी। तो भाई 1 घंटा लग गया इसको करते, कलर कलर करते करते 1 घंटा हो गया। बाकी दूसरी साइड अभी करना बाकी है, बस इसमें ही हुआ है। बाकी भाई एक बार देखो कैसा लग रहा है भाई, दूर से कैसा, मतलब अच्छा लग रहा है एकदम। तो अभी दूसरी साइड करते हैं और फिर मिलते हैं आपको। ट्रैक्टर को अपन ने घुमा लिया है, बाकी मतलब इस साइड वाला बैकग्राउंड अच्छा नहीं है। बाकी अपन फिर से वही करते हैं भाई, पूरा ये करना पड़ेगा भाई, मेहनत तो करनी पड़ेगी अपन को, ठीक है। बाकी भाई मिलते हैं इसको, भाई इसको भी कंप्लीट करके मिलते हैं, चलो। तो भाई ये रहा अपना फाइनल लुक। तो भाई देखो मेहनत का फल कुछ ऐसा मिला है हमको। बाकी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना, और भी भाई बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आती रहेगी।